जब तुम अपनी आंखों से आंसू बहा रहे हो तो खुद से एक ज़रूरी सवाल पूछो। तुम जिसके लिए रो रहे हो, क्या वो सच में तुम्हारा है? कभी कभी हम अपने दिल से किसी को अपना समझते हैं, उसके लिए अपने जज्बात, अपने अरमान और अपने सपने तक जुर्बान कर देते हैं। हम अपने दर्द को, अपने आंसुओं को किसी के लिए महसूस करते हैं जो हमें वैसे भी कभी अपनी जिंदगी में नहीं चाहिए। हम अपनी खुशियाँ, अपना सुकून, अपनी उम्मीदें, सब कुछ उस शख्स के लिए दे देते हैं जो हमारे लिए वैसे भी कभी सच में अपना नहीं था। जिंदगी में जो चीज़ें हमारी नहीं होती, उनका दर्द सिर्फ हमें ही होता है। जब हम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा किसी और को समझने लगते हैं तो हम अपने आप को भूल जाते हैं। यह ज़रूरी नहीं कि हर रिश्ते में तुम्हें वो प्यार और एकदम मिले जो तुम डिज़र्व करते हो। तुम्हारे आंसू तुम्हारे अपने होने चाहिए। तुम्हारे ख्वाबों की तलाश तुम्हारे अपने दिल के रास्तों पर होनी चाहिए। तुम्हारे सपने और तुम्हारा दर्द तुम्हारा हक है। और कोई भी जो तुम्हारे दर्द को समझने और तुम्हें अपना बनाने का हक नहीं रखता, वो तुमसे कभी सच में प्यार नहीं कर सकता। जब तुम अपने आंसू को रोककर अपने सपनों की तरफ कदम बढ़ाते हो, तभी तुम अपने असली जुनून और अपनी असली ताकत को समझ पाते हो। तुम्हारे आंसू एक ऐसी जिंदगी के रास्ते पर हैं जहां तुम्हें अपने सपनों की तरफ बढ़ना है। और अगर तुम किसी के लिए अपना सुकून, अपनी खुशी खो रहे हो, तो अपने आप से पूछो, क्या यह सच में मेरी जिंदगी का हिस्सा है? जिंदगी के हर मोड़ पर तुम्हें यह समझना होगा कि जो तुम्हारे लिए सच में मायने रखता है वो तुम्हारा अपना प्यार और तुम्हारा जुनून है। तुम्हारे आंसू का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि तुम किसी और की जिंदगी में अपनी जिंदगी खो दो। अगर कोई सच में तुम्हारा है तो वो तुम्हें कभी दर्द नहीं देगा, वो तुम्हें अपने सपनों की तरफ चलने के लिए इंस्पायर करेगा। इसीलिए अपने आप को संभालो, अपने सपनों के साथ अपने सफ़र की तरफ कदम बढ़ाओ। और ये याद रखो, तुम जिसे अपना समझते हो वो अगर सच में तुम्हारा होता तो कभी तुम्हें इतना दर्द न मिलता। तुम अपने लिए जीना सीखो, अपने सपनों को अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाओ और उस रिश्ते की तरफ देखो जो तुम्हें अपना समझता है। तुम्हारा हक है खुशी और सुकून। और जब तुम अपने सपनों को अपना रास्ता बनाओगे, तभी तुम सच में अपनी ज़िंदगी के सच्चे प्यार को पा सकोगे।